हेलो गाइस, क्या कर रहे हो? कुछ नहीं यार, इधर छत पे आए हैं घूमने के लिए। पूरा मंजिल तक पहुंचा दो यार। अरे यार, इतना ही मंजिल है यार। जनता से पहुंचाना होगा। जनता एक्सप्रेस हमारे तरफ नहीं चलती है यार, उसके लिए तुमको मोदी जी से बात करना पड़ेगा। 3 मिनट तक पहुंचा दो, केत लगा दो। मिलियन में एम लगता है यार, के थोड़ी लगता है। तुम साला मेरे को पगलवा देगा भाग।